श्रोतेहो नमस्कार मन की बात वर आधारित वृत्तविशेष या कार्यक्रमामध्ये आपलं स्वागत श्रोतेहो दोन हजार सव्वीस या वर्षातला मन की बातचा पहिला भाग काल प्रसारित झाला प्रजासत्ताक दिन राष्ट्रीय मतदार दिवस स्टार्टअपच्या क्षेत्रात भारतानं घेतलेली गरुड झेप अशा विविध विषयांवर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांनी आकाशवाणीच्या श्रोत्यांबरोबर मोकळा संवाद साधला प्रजासत्ताक दिना आदल दिवसी मतदार दिना विषय प्रधानमंत्री मनोगत अपन शब्द छब्बीस जनवरी को हम सभी गणतंत्र दिवस का पर्व मनाएंगे इसी दिन हमारा संविधान लागू हुआ था छब्बीस जनवरी का ये दिन हमें अपने संविधान निर्माताओं को नमन करने का अवसर देता है आज 25 जनवरी का दिन भी बहुत अहम है आज नेशनल वोटर्स डे है मतदाता दिवस है मतदाता ही लोकतंत्र की आत्मा होता है साथियों आम तौर पर जब कोई 18 साल का हो जाता है मतदाता बन जाता है तो उसे जीवन का एक सामान्य पड़ाव समझा जाता है लेकिन दरअसल ये अवसर किसी भी भारतीय के जीवन का बहुत बड़ा माइलस्टोन होता है इसलिए बहुत जरूरी है कि हम देश में वोटर बनने का मतदाता बनने का उत्सव मनाएं जैसे हम जन्मदिन पर शुभकामनाएं देते हैं और उसे सेलिब्रेट करते हैं ठीक वैसे ही जब भी कोई युवा पहली बार मतदाता बने तो पूरा मोहल्ला गांव या फिर शहर एकजुट होकर उसका अभिनंदन करें और मिठाइयां बांटी जाए इससे लोगों में वोटिंग के प्रति जागरूकता बढ़ेगी इसके साथ ही यह भावना और सशक्त होगी कि एक वोटर होना कितना मायने रखता है साथियों देश में जो भी लोग चुनावी प्रक्रिया से जुड़े रहते हैं जो हमारे लोकतंत्र को जीवंत बनाए रखने के लिए जमीनी स्तर पर काम करते हैं मैं उन सभी की बहुत सराहना करना चाहूंगा आज मतदाता दिवस पर मैं अपने युवा साथियों से फिर आग्रह करूँगा कि वे 18 साल का होने पर वोटर के रूप में खुद को जरूर रजिस्टर करें संविधान ने हर नागरिक से जिस कर्तव्य भावना के पालन की अपेक्षा अपेक्षा रखी है इससे वो भी भी पूरी होगी और भारत का लोकतंत्र भी मजबूत होगा हो, आपल्या देशात दहा वर्षांपूर्वी स्टार्टअपचा प्रवास सुरू झाला इतक्या कमी कालावधीत भारतामध्ये विश्वातली तिसरी सर्वात मोठी स्टार्टअप परिसंस्था निर्माण झाली सामान्यांच्या दैनंदिन जीवनामध्ये आवश्यक गोष्टी घरपोच पुरवण्याचा व्यवसाय असो की अंतराळ क्षेत्राला लागणारे सुटे भाग असो कोणतंही क्षेत्र स्टार्टअपला वर्ज्य नाही तंत्रज्ञानाच्या मदतीनं कृत्रिम प्रज्ञा अणुऊर्जा सेमी कंडक्टर्स यासारख्या नाविन्यपूर्ण व्यवसायामध्ये पाय रोवणाऱ्या या क्षेत्राचं आणि नव्या पिढीचं कौतुक प्रधानमंत्र्यांनी केलं त्याचबरोबर आगामी काळात या प्रवाहामध्ये अधिकाधिक योगदान देण्याचं आवाहनही त्यांनी केलं याविषयी जाणून घेऊया दस साल पहिले जनवारी दोन हजार सोळा मध्ये एक एम्बिशियस जर्नी की शुरुआत की थी तब हमें इस बात का एहसास था कि भले ही ये छोटा क्यों ना हो लेकिन ये युवा पीढ़ी के लिए देश के फ्यूचर के लिए काफी अहम है तब कुछ लोग ये समझ ही नहीं पाए थे कि आखिर है क्या साथियों मैं जिस जर्नी की बात कर रहा हूं वह है स्टार्टअप इंडिया की जर्नी इस अद्भुत जर्नी के हीरो हमारे युवा साथी हैं अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकलकर उन्होंने जो इनोवेशन किए वो इतिहास में दर्ज हो रहे हैं साथियों भारत में आज दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्टअप इकोसिस्टम बन चुका है ये स्टार्टअप लिख से हटके हैं आज वे ऐसे सेक्टर्स में काम कर रहे हैं जिनके बारे में 10 साल पहले तक कल्पना भी नहीं की जा सकती थी एआई, स्पेस न्यूक्लियर एनर्जी सेमीकंडक्टर्स, मोबिलिटी ग्रीन हाइड्रोजन बायोटेक्नोलॉजी आप नाम लीजिए और कोई ना कोई भारतीय स्टार्टअप उस सेक्टर में काम करते हुए दिख जाएगा मैं अपने उन सभी युवा साथियों को सैल्यूट करता हूं जो किसी न किसी स्टार्टअप से जुड़े हैं या फिर अपना स्टार्टअप शुरू करना चाहते हैं श्रोते हो, गेल्या काही वर्षांपासून स्वदेशीचा मंत्र आपण स्वीकारला आहेच मात्र आपण तेवढ्यावरच न थांबता आता जागतिक बाजारपेठेत टिकून राहायचं असेल तर आपल्या उत्पादनाचा दर्जा उत्कृष्टच हवा तिथं तडजोड चालणार नाही अपल उत्पादन कस असाव या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मन की बात दिलेला कानमंत्र मंत्र जा मन की बात के माध्यम से मैं देशवासियों विशेषकर इंडस्ट्री और स्टार्टअप से जुड़े युवाओं से एक आग्रह जरूर करना चाहता हूं भारत की इकोनॉमी तेजी से आगे बढ़ रही है भारत पर दुनिया की नजरें हैं ऐसे समय में हम सब पर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी है वो जिम्मेदारी है क्वालिटी पर जोर देने की होती है चलती है चल जाएगा ये युग चला गया आइए इस वर्ष हम पूरी ताकत से क्वालिटी को प्राथमिकता दें। हम सबका एक ही मंत्र हो क्वालिटी क्वालिटी और सिर्फ क्वालिटी कल से आज बेहतर क्वालिटी हम जो भी मैन्युफैक्चर कर रहे हैं उसकी क्वालिटी को बेहतर बनाने का संकल्प लें चाहे हमारे टेक्सटाइल हो टेक्नोलॉजी हो या फिर इलेक्ट्रॉनिक्स इवन पैकेजिंग इंडियन प्रोडक्ट का मतलब ही बन जाए टॉप क्वालिटी आइए एक्सेलेंस को हम अपना बेंचमार्क बनाए हम संकल्प लें क्वालिटी में न कोई कमी होगी न क्वालिटी से कोई समझौता होगा और मैंने तो लाल किले से कहा था जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट ऐसा करके ही हम विकसित भारत की यात्रा को से आगे ले जा पाएंगे श्रोते हो कोणतंही काम लोकसहभागातून केलं गेलं तर ती चळवळ बनते आणि ते कार्य शाश्वत बनवून अधिक विस्तारत याचा अनुभव आजमगडचे नागरिक घेत आहेत तिथं गावकरी मंडळींनी एकत्र येऊन तमसा या नदीचं पुनरुज्जीवन केलं पूर्वीच्या काळी तमसाच्या सभोवती नागरी वस्तीचा राबता असे मात्र कालोघात प्रदूषणामुळे नदीचा खाळाळता झरा आटून गेला होता आता आजमगडच्या रहिवाशांनी तमसाचं रूप पालटून टाकलं तिच्या किनारी वृक्षांची घनदाट सावली निर्माण केली नदी पुन्हा खळावू लागली असंच काम आंध्र प्रदेशातील अनंतपूर इथं केला आहे याविषयी माहिती देताना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांनी सांगितलं जन भागीदारी का ऐसा ही प्रयास आंध्र प्रदेश के अनंतपूर भी देखने को मिला है यह क्षेत्र है जो सूखे की गंभीर समस्या से जूझता रहा है यहां की मिट्टी लाल और बलुई है यही वजह है कि लोगों को पानी की कमी का सामना करना पड़ता है यहाँ के कई क्षेत्रों में लंबे समय तक बारिश नहीं होती है कई बार तो लोग अनंतपुर की तुलना रेगिस्तान में सूखे की स्थिति से भी कर देते हैं साथियों इस समस्या के समाधान के लिए स्थानीय लोगों ने जलाशयों को साफ करने का संकल्प लिया फिर प्रशासन के सहयोग से यहां अनंत नीरु संरक्षणम प्रोजेक्ट इसकी शुरुआत हुई इस प्रयास के तहत दस से अधिक जलाशयों को जीवनदान मिला है उन जलाशयों में अब पानी भरने लगा है इसके साथ ही सात हजार से अधिक पेड़ भी लगाए गए हैं यानी अनंतपुर में जल संरक्षण के साथ साथ ग्रीन कवर भी बढ़ा है यहां बच्चे अब तैराकी का आनंद भी ले सकते हैं एक प्रकार से कहें तो यहाँ का पूरा इकोसिस्टम फिर से निखर उठा है साथियों आजमगढ़ हो अनंतपुर हो या फिर देश की कोई और जगह है ये देखकर खुशी होती है कि लोग एकजुट होकर कर्तव्य भाव से बड़े संकल्प सिद्ध कर रहे हैं जन भागीदारी और सामूहिकता की यही भावना हमारे देश की सबसे बड़ी ताकत है श्रोते हो आपल्या संस्कृतीमध्ये कुटुंब परिवारातील परंपरा एकमेकांमध्ये असलेले जिवाळ्याचे संबंध आणि त्या बाहेरचा परी म्हणजे आपला समाज आपलं गाव शहर असा आपला गोतावळा विस्तारत जातो अशावेळी सर्वांसाठी काही ना काही कार्य करणारी अनेक मंडळी दिसतात यातूनच देश सशक्त होतोय परदेशी लोकांना आपल्या अनेक परंपराविषयी खूप नवल वाटत याचाही उहापोह हो यावेळी मन की बात मध्ये प्रधानमंत्र्यांनी केला भारत की परिवार व्यवस्था फॅमिली सिस्टीम हमारी परंपरा का अभिन्न हिस्सा है दुनिया के कई देशों में इसे बहुत कौतूहल के साथ देखा जाता है कई देशों में ऐसे फैमिली सिस्टम को लेकर बहुत सम्मान का भाव है कुछ ही दिन पहले ही मेरे ब्रदर यूएई के राष्ट्रपति महामहिम शेख मोहम्मद बिन जायद अल नाहयान भारत आए थे उन्होंने मुझे बताया कि यूएई साल 2026 को ईयर ऑफ फैमिली के रूप में मना रहा है मकसद ये कि वहाँ के लोगों के बीच सौहार्द और सामुदायिक भावना और मजबूत हो वाकई यह बहुत ही सराहनीय पहल है साथियों जब परिवार और समाज की ताकत मिलती है तो हम बड़ी से बड़ी चुनौतियों को परास्त कर सकते हैं मुझे अनंतनाग के शेखगुंड गांव के बारे में जानकारी मिली है यहाँ ड्रग्स तंबाकू सिगरेट और शराब से जुड़ी चुनौतियाँ काफी बढ़ गई थी इन सबको देखकर यहाँ के मीर जाफर जी इतना परेशान हुए कि उन्होंने इस समस्या को दूर करने की ठान ली उन्होंने गांव के युवाओं से लेकर बुजुर्गों तक सभी को एकजुट किया उनकी इस पहल का असर कुछ ऐसा रहा कि वहाँ की दुकानों ने तंबाखू है श्रोतो हो, अरुणाचल प्रदेशातील रहिवासी एकमेकांशी अभिवादन जय हिंद करतात तर इटानगरच्या युवकांनी स्वच्छतेचा मूल मंत्र अंगी बाणवला आहे आपल्या गावाबरोबरच भवतालच्या पर्यावरणाची काळजी घेणारी नवीन पिढी तयार झाली आहे भजन कीर्तनाचा रंगतदार कार्यक्रम करणारी मंडळी आता वाढत आहेत अशा विविध क्षेत्रातल्या सकारात्मक माहितीनं यावर्षीचा पहिला मन की बातचा भाग रंगतदार बनला श्रोतेहो आपला वृत्तविशेष हा कार्यक्रम आपण न्यूज ऑन एआयआर या ॲपवर लाईव्ह ऐकू शकता यासोबतच आमच्या मुंबई एअर न्यूज या यूट्यूब वाहिनीवर कार्यक्रमाचं ध्वनिमुद्रण आपल्याला कधीही ऐकता येईल याबरोबरच आजचा वृत्तविशेष हा कार्यक्रम संपला हा कार्यक्रम आकाशवाणी मुंबईच्या प्रादेशिक वृत्त विभागानं सादर केला संपादक आणि सादरकर्त्या संगीता गोडबोले निर्मिती सहाय्य गुरुनाथ तेरवणकर लेखन आणि समन्वय सुवर्णा बेडेकर आणि निवेदन कौस्तुभ पटाईत